ने हरे भरे जंगल के बीचों बीच एक बहुत ही ताकतवर लेकिन थोड़ा मूर्ख शेर रहता था। उसका नाम था शेरू। शेरू खुद को पूरे जंगल का राजा मानता था और सच भी था कि उससे ताकतवर कोई और नहीं था। लेकिन उसकी एक बहुत बड़ी कमजोरी थी। वह बिना सोचे समझे गुस्से में फैसले लेता था। उसी जंगल में एक छोटा सा लेकिन बेहद चालाक बंदर रहता था, मोंटी। मोंटी हमेशा अपनी बुद्धि से हर मुश्किल से बच निकलता था। एक दिन दोपहर के समय शेरू को बहुत तेज भूख लगी। वह कई घंटों से शिकार की तलाश कर रहा था, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिला। भूख और गुस्से से परेशान होकर वह जंगल में इधर उधर घूमने लगा। तभी अचानक उसकी नज़र एक पेड़ पर बैठे मोंटी पर पड़ी। मोंटी आराम से केला खा रहा था और गुनगुना रहा था। शेरू की आंखों में चमक आ गई। वह धीरे धीरे पेड़ के पास आया और जोर से गरजा, अरे बंदर, आज तू मेरा खाना बनेगा। मोंटी डर गया। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने सोचा, अगर मैं डर गया तो आज मेरी जान नहीं बचेगी। मुझे अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना होगा। मोंटी ने तुरंत अपने चेहरे पर मुस्कान लाई और बोला, अरे शेरू भैया, आप तो इस जंगल के सबसे ताकतवर राजा हो। लेकिन शेरू ने बीच में ही कहा, लेकिन क्या? जल्दी बोल। मोंटी थोड़ा डरते हुए बोला, मैं तो आपका ही इंतजार कर रहा था, क्योंकि जंगल में एक और शेर आ गया है। वो यह सुनते ही शेरू का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया। क्या कह रहा है? इस जंगल में दूसरा शेर, और वो भी खुद को राजा कहता है? मोंटी बोला, हाँ शेरू भैया, वो कह रहा था कि तुम उससे कमज़ोर हो। अब तो शेरू पूरी तरह आग बबूला हो गया। मुझे अभी उसके पास ले चल, मैं उसे सबक सिखाऊंगा। मोंटी अंदर ही अंदर मुस्कुराया। उसे पता था कि उसकी चाल काम कर रही है। वह शेरू को जंगल के अंदर एक पुराने गहरे कुएं में पास ले गया। वहाँ चारों तरफ सन्नाटा था। पेड़ों की परछाइयाँ जमीन पर अजीब सी आकृतियाँ बना रही थीं। मोंटी धीरे से बोला, वो रहा, अंदर छिपा हुआ है। शेरू ने गुस्से में कुएं के अंदर झांका। उसे पानी में अपनी ही परछाई दिखी। लेकिन शेरू इतना मूर्ख था कि उसने सोचा, यही तो दूसरा शेर है। शेरू और जोर से गरजा, बाहर निकल, मुझसे लड़ने की हिम्मत है तो सामने आ। कुएं में उसकी आवाज़ गूंजी, सामने आ। शेरू को लगा कि दूसरा शेर भी उसे चुनौती दे रहा है। अब शेरू से रहा नहीं गया। वह पूरी ताकत से दहाड़ा और सीधे कुएं में कूद गया। छपक, पानी चारों तरफ फैल गया और शेरू कुएं में फंस गया। ऊपर पेड़ पर बैठा मोंटी यह सब देख रहा था और फिर जोर जोर से हंसने लगा। अरे मूर्ख शेर, वो कोई और नहीं, तुम्हारी ही परछाई थी। शेरू पर पछता रहा था। शेरू अब पछता रहा था, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। मोंटी आराम से पेड़ के नीचे उतरा और खुशी खुशी जंगल में चला गया। उस दिन के बाद पूरे जंगल में मोंटी की बुद्धि के चर्चे होने लगे और बाकी जानवरों ने भी एक बात सीख ली, ताकत बड़ी